अस्सलाम वालेकुम। ये 538 न्यू हमारा लेटेस्ट मॉडल है जो हमने कलर डिस्प्ले के साथ लॉन्च किया है। इसमें अगर कोई क्वेरी है तो उसके लिए आपके लिए शॉर्ट वीडियो बना रहा हूँ। सबसे पहले आप 3 सेकेंड अनलॉक को प्रेस करेंगे तो ये अनलॉक हो जाएगा, जैसे आपको बजर का साउंड सुनाई देगा। अब इसमें दूसरी चीज़ हमने मॉडिफाई की है, इधर फ्रिज है, आप जोन को प्रेस करेंगे तो ये फ्रीज़र पे चला जाएगा। अब जो ये करंट टेम्परेचर है वो इंटरनल बॉडी का शो कर रहा है। फ्रिज का 28 है और फ्रीज़र का भी 28 है। इसमें दूसरी बात, हम फ्रिज का टेम्परेचर चेंज कर सकते हैं जिसे हम नॉब बोलते हैं। अभी इसकी करंट नॉब है 5। जैसे जैसे हम माइनस को प्रेस करेंगे ये अपनी हाईएस्ट नॉब की तरफ जाता जाएगा और इसकी हाईएस्ट नॉब 1 है और इसकी लोएस्ट नॉब 9 है। हम इसमें बस फ्रिज का टेम्परेचर चेंज करेंगे जिसके अकॉर्डिंगली फ्रीज़र का भी टेम्परेचर खुद ही एडजस्ट होता जाएगा और फ्रीज़र का टेम्परेचर हम चेंज नहीं कर सकते। दूसरा इसमें वाईफाई है, आप वाईफाई को 3 सेकंड के लिए प्रेस करेंगे तो ये तेज़ ब्लिंकिंग स्टार्ट कर देगा, जिसका मतलब है कॉन्फ़िगरेशन मोड में आना स्टार्ट हो गया है। और अगर आपने इसको वैसे प्रेस किया एक टाइम तो ये ऑफ हो जाएगा। इसको दोबारा प्रेस करेंगे तो ये ऑफ हो गया। अब इसको प्रेस करेंगे तो ये ऑन हो गया। 3 सेकंड के लिए इसको प्रेस करेंगे तो कॉन्फ़िगरेशन मोड में आ जाएगा। दूसरा सुपर कूल है, अगर आपको लेफ्ट पोर्शन में ज़्यादा कूलिंग चाहिए तो आप इसको कर सकते हैं। अगर आपको फ्रीज़र पोर्शन में कूलिंग चाहिए ज़्यादा तो आप सुपर फ्रीज पे करें। और एआई का मतलब है कि इसने अपनी नॉब को खुद ही एडजस्ट कर लिया है सिस्टमेटिक के हिसाब से, ऑटोमेटिक यानी जितना इसको अंडर सेटिंग की हुई है उसके हिसाब से इसने अपने आप को प्रेस कर लिया। अगर आप ऑटो सेट को 3 सेकंड के लिए प्रेस करते हैं तो ये ऊपर से इको फंक्शन हो जाता है। ये देखिए ब्लिंक स्टार्ट हो गई है।